अस्सलाम वालेकुम सारे दोस्तों वीरों जनाब की हाल चाल। कबूतर कड्ढे ने बाहर बच्चे वाले दाना खांदे पे ने। बदल चढ़े इधरों बंद कितने डाए नहीं हुई घर माड़े फैन जलान हो जाते हैं। हाँ माशाल्लाह जी बड़ा प्यारा मौसम है। बारिश आ जाए ना कभी। वीडियो ਨੂੰ लास्ट तक जरूर देखियो। देखो ये 8 सारी चढ़ती भी माशाल्लाह जी। स्टार खोल दें बुआ। हाँ बुआ खोल दें। हाँ है जी उड़ने वाले कबूतर। बूहे का फिर कम हो गया ते दाना शाना पा छड़िया पोटा फुल करके बैठे ने। हुण उस्ताद एक बच्चा बाहर भी आ। वेखो कड़ियां कड़ियां पोटा कीतियां ने कबूतरां ने। बदल भी लिशकदा पे है वेखो। कबूतरी एक बाहर निकल आई है। उस्ताद इधर कबूतरियां ने। पसंद आई लाइक तो कमेंट जरूर कर छड़ियो। लास्ट चैनल में सबसक्राइब करके बैल आइकन ते जरूर हाथ ला छड़ियो साड़ियां लेटेस्ट वीडियो देखने मत। इंशाल्लाह मिलने अगली वीडियो से। अपना ख्याल रखियो, दुआओं से ज़रूर याद रखियो जी। अल्लाह हाफिज़।